दोस्तों मैं पिंटू कुमार। दोस्तों आज पंखा ये आया है, देख सकते हैं दोस्तों में दिक्कत क्या है, देखिए दिखाते हैं दोस्तों आपको। देखिए दोस्तों चल रहा है लेकिन कैसे बगलिंग कर रहा है, इसमें दोस्तों मैं क्या करूँगा देखिएगा। देखिए दोस्तों कूद रहा है दोस्तों, इसका पटकाया पंखा है दोस्तों, तो पटकाया हुआ पंखा है दोस्तों, तो इसका ब्लेड दोस्तों टेढ़ा हो जाता है। ठीक है, तो दोस्तों ये ब्लेड जो लगा हुआ महंगा आएगा दोस्तों, ये ब्लेड लगाऊंगा मैं, देख सकते हैं दोस्तों। ठीक है, इसमें तरह मोबिल कैसे पड़ता है, मान लीजिए खोल के नहीं डाल सकते हैं, मोबिल भी ऊपर से भी डाल सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मैं आपको डाल के मोबिल दिखाता हूँ, ये ब्लेड दोस्तों लगा के दिखाता हूँ कि ब्लेड लगाने के बाद बगलिंग करता है कि नहीं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, बाकी तो देखिए पंखा आपका चल रहा है। ठीक है दोस्तों, मैं लगा कर तेल कैसे पड़ता है बता देते हैं दोस्तों। तो देखिए ये कुप्पी जो है इसको निकाल लेंगे, इस सीरीज से तेल डाल देंगे दोस्तों। देखिए तेल डालने से क्या होता है, इसका साबुन दोस्तों नहीं खराब होता है। देखिए दोस्तों डाल दिए। ठीक है दोस्तों, अब कुप्पी लगा लेंगे हम। पीछे से भी तेल दोस्तों यहाँ डलाता है दोस्तों, मैं खोल के दिखा रहा हूँ दोस्तों। बॉडी खोलने का कोई जरूरत नहीं, खाली बैक कवर खोलना है दोस्तों। देखिए दोस्तों मैंने खोल लिया बॉडी। अब देखिए इसमें यहाँ भी कुप्पी लगा हुआ है दोस्तों। ठीक है, इसको भी मैं निकाल लूँगा इसे। ठीक है दोस्तों, निकल गया। सीरीज की मदद से इसमें मोबिल डाल देंगे दोस्तों। देखिए टाइट कीजिए इसको, देख सकते हैं दोस्तों। मोबिल इसका जान होता है दोस्तों, जलती मोबिल नहीं। देखो दोस्तों धीरे धीरे तो बाहर हो जाएगा, तो और दबा लेते हैं। देखिए दोस्तों धीरे धीरे करके डाल लेना है, फिर निकाल देंगे। थोड़ा सा आउट ले लेते हैं दोस्तों। मोबिल नहीं डालेंगे तो दोस्तों क्या होगा, साबुन बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसको पैक कर लेता हूँ और पंखे लगा के आपको, तूफान वाला ब्लेड है दोस्तों, मैं यही लगाऊंगा, लगा के दोस्तों आपको दिखा रहा हूँ कि बगलिंग कर रहा है कि नहीं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों मैंने पंखे लगा लिया। पुराना वाला पंखे देख सकते हैं दोस्तों, ये महंगा तो रहता है 400-450 में देगा ये वाला जो था, सो मैं पुराना ही लगा लिया। अब देखते हैं कि बगलिंग दोस्तों करता है कि नहीं। लाइन में लगा के मैं आपको दोस्तों दिखा रहा हूँ। देखिए पार्टी कर रहा है, कम समय में चला दीजिए काम। देखिए दोस्तों थोड़ा ही बगलिंग कर रहा है, नहीं कर रहा है दोस्तों। हवा भी इसका अच्छा है दोस्तों। प्लास्टिक वाला बेड का ज़्यादा दाम नहीं है, 50-60 रुपये में दोस्तों, देख सकते हैं। थोड़ा भी बगलिंग नहीं करा, देख सकते हैं दोस्तों। पार्टी का है कि ज़्यादा खर्चा नहीं करना है, कम वाला ब्लेड लगा दीजिएगा, तो भी ब्लेड में हवा अच्छा देता है दोस्तों। सोचा ये लगा देते हैं, मैं इससे पहले भी लगा चुका हूँ। कितना है बजाज का पंखा में, बजाज उषा का पंखा में कोई दिक्कत नहीं, आराम चलता है दोस्तों। यूट्यूब करेगा तो 50-60 रुपये में दोस्तों आ जाता है। ठीक है दोस्तों, अगर मेरा वीडियो दोस्तों अगर अच्छा लगे आपको तो लाइक कीजिए, कमेंट शेयर दोस्तों जरूर कीजिए। मेरा वीडियो में दोस्तों एक भी वीडियो आपको फेक नहीं मिलेगा। जो वीडियो बनाते हैं दोस्तों वो यूनून बनाते हैं हम, चाहे टीवी हो, पंखा हो, मिक्सी हो, कूलर हो, मोटर हो। कूलर के लिए दोस्तों कूलर बनाते हैं, मगर आदमी नहीं है मेरे पास, अकेला कूलर खोलने का 1 घंटा का काम है। आदमी मेरे पास कमरा पकड़ने के लिए नहीं है, इसी के लिए कूलर के काम वीडियो नहीं बनाते दोस्तों। वो सोचते हैं कूलर के वीडियो दोस्तों कोई आदमी रख के बना ले दोस्तों। ठीक है दोस्तों, थैंक यू दोस्तों।